व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम है जय, आप देख रहे हैं मैड टेक चैनल के नए एपिसोड में मैं आप सबका फिर से स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैड टेक चैनल का नाम मैंने कुछ सोच समझ करके ही रखा होगा। मैड का मतलब होता है मेडिकल और टेक का मतलब होता है टेक्नोलॉजिकल। तो आज मैं आपको मेडिकल इन्फॉर्मेशन देने के बजाय थोड़े बहुत टेक्नोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ। यदि आपको भी इंटरेस्ट है गेम्स और गेमिंग पीसीज में तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही है कि जो स्टूडेंट्स या जो मेडिकल फील्ड से रिलेटेड इंडिविजुअल होते हैं उन्हें टेक्नोलॉजी के एरिया में बहुत कम इन्फॉर्मेशन होती है, बहुत कम नॉलेज होती है। और ये बात बिल्कुल फैक्ट है, क्योंकि मेडिकल लाइन में जाता ही वही बंदा है जिसको कि टेक्नोलॉजी की इन्फॉर्मेशन बहुत कम है। सिंपल सी बात है, यदि उसको टेक्नोलॉजी की इन्फॉर्मेशन होगी तो वो इंजीनियरिंग लाइन में जाना पसंद करेगा, वो क्यों जाएगा मेडिकल लाइन के अंदर। ठीक है, तो मैंने यही सोच समझ करके अपने चैनल का नाम मैड टेक रखा है, जिसमें कि मैं आपको दोनों तरीके की इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा, जिसमें थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन होगी मेडिकल फील्ड से रिलेटेड और थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन होगी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो मैं आज आपको, जो कि मैंने अपना एक गेमिंग पीसी तैयार किया है जिसकी की प्राइस है 2,25,000 रुपये, यानी कि 2.25 लाख के अंदर अंदर सबसे आपको दुनिया का फास्टेस्ट गेमिंग पीसी मिल जाएगा। और इसका मतलब ये नहीं है कि ये अभी के लिए काम करेगा, ये आने वाले 5 से लेकर के 6, 7, 8 साल तक आपको आने वाले गेम्स अल्ट्रा सेटिंग्स पे 4K के ऊपर इजीली आपको खेलने में मदद करेगा और आने वाले टाइम के अंदर भी फ्यूचर प्रूफ रहेगा। इसीलिए मैंने इसमें लगभग 2.25 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है और अपना एक गेमिंग पीसी तैयार किया है। तो वो कैसा गेमिंग पीसी है, मैं आपको थोड़ी बहुत आपको पिक्स दिखा सकता हूँ। वैसे गाइज़, मैं आपको एक बात बता दूँ कि मेरे पास अभी प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है, जैसे कि कैमरा, ट्राइपॉड, स्टैंड वगैरह। मैं जितने भी वीडियोज़ बनाता हूँ वो अपने मोबाइल से ही बनाता हूँ, तो इसलिए मैं आपको लाइव डेमो तो नहीं दिखा पाऊँगा, लेकिन मैं आपको कुछ अपने गेमिंग पीसीज़ की मैं आपको पिक्स वगैरह मैं दिखा देता हूँ और मैं आपको उसकी पूरी जानकारी दूंगा कि मैंने इसके अंदर क्या क्या लिया है। जैसे कि आप देख सकते हो, मैंने इसके अंदर जो कैबिनेट लिया है वो एंटेक का DF500 काम में लिया है। ये सबसे बेस्ट और इस प्राइस रेंज के अंदर आने वाला सबसे बेस्ट कैबिनेट है। ये इसकी बिल्ड क्वालिटी भी ऑसम है, शानदार है, ज़बरदस्त है। मतलब कि ये 5 स्टार रेटिंग बिलोंग करने वाला एक गेमिंग कैबिनेट के अंतर्गत आता है इस प्राइस रेंज के अंदर। और वैसे तो मैं और भी कैबिनेट ले सकता था, लेकिन मेरा बजट थोड़ा सा ऊपर जा रहा था, तो मेरे बजट को देखते हुए, यानी कि 2 लाख से लेकर के 2,25,000 के बजट में मुझे यही गेमिंग कैबिनेट लेना पड़ा। ठीक है दोस्तों, तो मैं अब इसके अंदर आपको मैं बताने वाला हूँ कि, और इस कैबिनेट की खास बात है कि इस कैबिनेट में आपको 3 सामने वाले फैंस जो कि आपको दिख रहे हैं ये आपको प्री इंस्टॉल्ड मिल जाएंगे, और बाकी के जो 4 फ़ैन और आपको पीछे देखने को मिल रहे होंगे जो कि मैंने ही इसमें अलग से परचेज़ करके इसमें इंस्टॉल किए हैं। यानी कि इस कैबिनेट में तो केवल इसके साथ में आपको 3 फैंस प्री इंस्टॉल्ड मिलते हैं। और ये कैबिनेट मुझे 5,500 का मार्केट प्राइस के अंदर ये पड़ा था, जिसमें कि आपको इजीली 3 ईयर की वारंटी मिल जाती है एंटेक की तरफ से। और ये बेस्ट है, इसकी बिल्ड क्वालिटी ऑसम है, बहुत ही शानदार है। बिलीव मी, यदि आप भी एक गेमिंग पीसी तैयार करने जा रहे हैं और यदि आपका भी बजट 2 लाख से लेकर के 2.5 लाख या 2 लाख 1.5 लाख यदि इसके बीच में है, तो आप इस कैबिनेट की ओर जा सकते हैं। मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कि इस कैबिनेट के अंदर आपको ये जो तीनों फैंस हैं, सबसे पहली बात है कि ये जो तीनों फ़ैन हैं आपके मदरबोर्ड से इजीली सिंक हो जाएंगे और फिर वो ऑटोमेटिक उसके सॉफ्टवेयर के थ्रू आप इनको कंट्रोल कर सकते हो। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि ये कैबिनेट है और रियल में इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही शानदार है। मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कि इसके अंदर मैंने कौन सा प्रोसेसर लिया है, क्या रैम लिया है, कौन सा मदरबोर्ड लिया है। तो चलिए देखते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो, इसमें ये जो 3 फैंस आपको ऊपर दिखाई दे रहे हैं, ये तीनों फैंस मैंने अलग से परचेज़ किए हैं। इन्हें भी मैंने अमेज़ोन से ही परचेज़ किया था। तो ये जो फ़ैन है ये एंटेक के ही फ़ैन है और ये करीबन मुझे 4,500 यानी कि 4,500 के बंडल के अंदर ये 3 फैंस मुझे पड़े हैं, जो कि ARGB फैंस है ये। और एक पीछे एक फ़ैन और आपको दिख रहा होगा, ये फ़ैन मैंने नॉर्मली मार्केट से परचेज़ किया था। ये ज़्यादा महंगा नहीं है, ये लगभग 300-400 रुपये का फ़ैन है पीछे वाला। तो ये जो ऊपर दिखाई दे रहे हैं ये तीनों RGB नहीं है, ये ARGB फ़ैन है, जिनकी की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही शानदार और बहुत गज़ब के इनके कलर कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल सकता है इनके अंदर।
देन मैं आगे बात बताता हूँ कि हाँ, कीबोर्ड माउस के अंदर पेरिफेरल्स के रूप में मैंने ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया। मैं जस्ट जेब्रोनिक्स के जो कीबोर्ड माउस है, जो कि आपको एक कॉम्बो देखने को मिल जाता है ऑनलाइन ही, ज़्यादा महंगा भी नहीं है एक्चुअली, ये मेरे 1200-1300 रुपये के समथिंग ये मेरे पड़ा था कीबोर्ड माउस। और रियल में गाइज़ इस प्राइस रेंज के अंदर ये गेमिंग कीबोर्ड माउस आपको बहुत अच्छा सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करते हैं। रियल में ऑसम कीबोर्ड माउस का कॉम्बो है इस प्राइस रेंज के अंदर। देन मैं आगे बात बताता हूँ कि मैं मॉनिटर, मेरे पास एक्चुअली क्या है कि अभी इतने बजट नहीं था, तो इसीलिए मैं अभी मॉनिटर के रूप में अपना सैमसंग का 50 इंचज़ का एलईडी जो कि अल्ट्रा एचडी है, जो कि सोनी का ब्राविया है, मैं उसी को ही काम में ले रहा हूँ। तो अब जैसे जैसे मेरे पास बजट हो जाएगा वैसे वैसे मैं अपना मॉनिटर ख़रीद लूँगा। वैसे मॉनिटर में तो मुझे आसूस का ROG स्ट्रिक वाला लेना था, जो कि करीबन आ रहा है 35,000 से लेकर 40,000 के बीच की प्राइस में वो आ रहा है। मॉनिटर के अंदर आपको ये ऑप्शन मिल जाता है कि उसकी रिफ्रेश रेट आपको बहुत शानदार देखने को मिल जाती है। देन अब मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कि इसके अंदर मैंने प्रोसेसर कौन सा लिया है। तो दोस्तों इसके अंदर मैंने लिया है इंटेल का कोर i9 9th जनरेशन, जिसका की कोडिंग है 9900K, जो कि कॉफ़ी लैक प्रोसेसर है और 8 कोर 16 थ्रेड का परफॉर्मेंस आपको देता है। भाई ऑसम परफॉर्मेंस है, इससे सुपर कोई प्रोसेसर नहीं हो सकता है। हाँ, मैं मानता हूँ इसकी प्राइस आपको 44-45 हज़ार के बीच में आपको एक प्रोसेसर पड़ने वाला है। कुछ लोग तो सोच रहे होंगे यार तूने 44-45 हज़ार रुपये प्रोसेसर में खर्च कर दिए। अबे 44-45 हज़ार में तो हमारे घर में पूरा लैपटॉप आ जाता है। लेकिन बेटा मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ गेमिंग पीसीज़ की। गेमिंग जो पीसीज़ होते हैं उनका जो प्राइस है, जितना आपके जेब में दम होगा उतना ही कम पड़ जाता है। गेमिंग पीसीज़ जाते हैं उनकी प्राइस 8-8 लाख 10-10 लाख रुपए तक। ये तो जस्ट एक बजट गेमिंग पीसी है जो मैंने बनाया है 2,25,000 के अंदर। इससे भी सुपर गेमिंग पीसीज बन सकते हैं। वैसे मैं तो सोच के चल रहा था कि शायद मेरे पास 1 लाख 1.5 लाख के अंदर मेरे को अच्छा गेमिंग पीसी मिल जाएगा, लेकिन फिर धीरे धीरे मैंने सर्च किया। कम से कम मुझे 3 महीने लगे इस गेमिंग पीसी बिल्ड को बनाने में। मैंने काफ़ी सर्च किया, मैंने ऑनलाइन भी देखा, मैं मार्केट में भी गया। तो फिर मतलब दोस्तों से भी पूछा मैंने कि मुझे क्या लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए, फ्यूचर प्रूफ क्या होगा मेरे लिए। फिर उसी के अकॉर्डिंग ये सब बातें सोच करके फिर मैंने इंटेल का i9 9th जनरेशन ये वाला मैंने प्रोसेसर काम में लिया है दोस्तों। और ये प्रोसेसर आने वाले कम से कम 7 से 8 साल के लिए आपके लिए सफिशिएंट है, मोर देन इनफ है। बस एक टाइम का इन्वेस्टमेंट है। और इसके अंदर आपको 8 कोर यानी कि ऑक्टा कोर और 16 थ्रेड आपको देखने को मिलते हैं। मतलब कि इसको थ्रेडेपर सीपीयू भी बोल सकते हैं, या बोल सकते हैं क्या, बोलते ही हैं, ये तो एक्चुअल बात है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। और इतना गजब का आपको एक्सपीरियंस मिलेगा गाइस। मैंने खुद ने इसके अंदर 110 GB का गियर्स ऑफ वॉर इसमें इंस्टॉल्ड किया है। केवल और केवल 15 मिनट से भी कम का टाइम लिया है इसमें इंस्टॉल होने में। तो आप समझ सकते हो उसकी क्या गज़ब की धांसू स्पीड होगी। वैसे मैं एक लैपटॉप भी यूज़ में ले रहा हूँ, वैसे डेल का लैपटॉप है मेरे पास, जो कि 4th जनरेशन और i3 के ऊपर है। मैंने उस 4th जनरेशन के अंदर भी गियर्स ऑफ वॉर जो 4 है 110 GB का गेम, उसको मैंने इंस्टॉल किया था। मुझे कम से कम 2 से लेकर के 3 घंटों का टाइम लग गया उसके अंदर इंस्टॉल होने में, फिर भी इंस्टॉल नहीं हो पाया। और इस i9 9th जनरेशन के अंदर केवल और केवल 15 मिनट के अंदर ये गेम ईजिली और स्मूथली इंस्टॉल्ड हो गया, पता ही नहीं चला। इतनी फास्ट स्पीड ये प्रोवाइड करता है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं इंटेल के ऊपर क्यों गया, मैं AMD राइजन पे क्यों नहीं गया। मैं मानता हूँ कि AMD राइजन यही परफॉर्मेंस मुझे केवल 35,000 रुपये में भी दे सकता था। 35,000, 36,000, 37,000 में इजीली मैं मुझे प्रोवाइड करवा सकता था। लेकिन दोस्तों राइजन और AMD का मार्केट इतना अच्छा नहीं है। मैं ये बात नहीं बोल रहा हूँ कि अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं है इसका मतलब ये है कि AMD की जो रीसेल वैल्यू है वो भी एक तो आपको अच्छी नहीं मिलेगी। यदि सपोज़ करो i9 के बाद में i10 जनरेट हो जाता है, यदि बदलना चाहते हो अपने प्रोसेसर को, तो आप उसको रिसेल तो करोगे ही। ऐसा तो है नहीं कि आप दोनों प्रोसेसरों को रख लोगे, तो आप उसको रिसेल करोगे। तो रिसेल वैल्यू AMD की इंडिया में इतनी अच्छी है नहीं। दूसरी बात यह है कि हाँ मैं मानता हूँ उसका एक प्लस पॉइंट है कि आपको एक कम प्राइस के अंदर एक दमदार आपको CPU प्रोवाइड कर सकता है।
लेकिन कि जो AMD का मार्केट है वो इतना अच्छा भी नहीं है, और परफॉर्मेंस में भी चलो ठीक ठाक आपको मिल जाती है एक सही उस प्राइस रेंज के अंदर। लेकिन दोस्तों इंटेल का भरोसा है, इंटेल का भरोसा दुनिया को है। दुनिया इंटेल को बेस्ट मानती है, इंटेल को बाप मानती है सब प्रोसेसर्स के अंदर, और इंटेल का नाम चलता हुआ है, बच्चा बच्चा जानता है इंटेल का नाम। इसीलिए मैंने इतना पैसा इसमें इंटेल में खर्च किया है। और दूसरा चांस है कि जो इंटेल है, इंटेल के अंदर जो इसके साथ में जो स्टॉक कूलर आपको मिलता है उसी के ऊपर ये बहुत अच्छे से काम करता है। और हाँ, ये जो i9 जो 9 जनरेशन है 99900K, इसके अंदर आपको बेस क्लॉक 3.6 गीगाहर्ट्ज और बूस्ट क्लॉक 5 गीगाहर्ट्ज का ट्रबो क्लॉक आपको देखने को मिल सकता है, जो कि ऑसम परफॉर्मेंस देता है, धमाकेदार परफॉर्मेंस देता है। गेमिंग में तो चीखें निकलवा देगा। हाँ, ये मेरी बात बिल्कुल एक्यूरेट है कि धमाकेदार परफॉर्मेंस देगा, और गेमिंग में तो भूल जाओ आप। हाँ, AMD की एक खास बात हो रही है कि AMD का वीक पॉइंट मुझे ये लगा कि जो AMD है जनरली, जैसा कि नाम ही उसका राइजन है, R4 राइजन और R4 रावण, तो रावण और राइजन हमेशा गर्म रहते हैं साले। तो गर्म रहते हैं तो इसका मतलब ये है कि उनके लिए स्टॉक कूलर भी चेंज मुझे करवाना पड़ता है, मुझे उसके लिए फिर वाटर कूलिंग PCs वगैरह वगैरह मुझे लगवाना पड़ता है, जो कि मैं इतनी झंझट में पालना ही नहीं चाहता था। तो इसीलिए मैं इंटेल पर गया। इंटेल सबसे बेस्ट है, मैंने भी काफ़ी रिव्यू किया है, और इससे फास्टेस्ट अभी तक तो कोई नहीं है प्रोसेसर दोस्तों। तो इसीलिए मैंने इंटेल का i9 9th जनरेशन प्रोसेसर लिया। और बिलीव मी, मैं एक बात और बोल रहा हूँ, इस प्रोसेसर की तो जितनी तारीफ़ मेरे पास करवाई जाए उतनी ही कम है। बहुत ऑसम प्रोसेसर है। देन नेक्स्ट नंबर पे बात आती है कि इसके लिए मदरबोर्ड मैंने, जो कि आप देख सकते हो, आसूस का ROG Strix। ROG, कईयों को तो यही पता नहीं होगी ROG का मतलब क्या है। ROG है रिपब्लिक ऑफ गेमर, सबसे बेस्ट मदरबोर्ड बनाता है, आपके MSI के भी छक्के छुड़ा देता है। MSI कहीं नहीं टिकता है दूर दूर। हाँ, मैं मानता हूँ ROG की जो सीरीज़ है जो महंगी आती है, क्योंकि, और हाँ ध्यान रखना, ROG आसूस की ही सीरीज़ है। आसूस की गेमिंग सीरीज़ ROG के नाम से जानी जाती है, जिसका कि पूरा नाम होता है आसूस ROG Strix। और इसके जो भाई, इसका जो लोगो है ना, इसका तो मैं दीवाना हूँ। ये मान लो कि प्यार करता हूँ इसको मैं, इतना शानदार लगता है जब ये PC जब वो ऑन होता है तब ये। तो इसके अलावा तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ। इसके अंदर आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसमें M.2 भी आपको देखने को मिल जाता है, USB 3.1 देखने को मिल जाती है, 8th और 9th जनरेशन दोनों सपोर्ट करता है। इसमें आपको बायोस भी अपडेट करने की ज़रूरत नहीं होती है, डायरेक्ट आप लगा करके चला सकते हो, बल्ले बल्ले है आपकी तो। ओके, और जो मैं इसमें जो रैम काम में ले रहा हूँ, मैं कोर्सेयर की 3200 मेगाहर्ट्ज वाली कोर्सेयर की LPX सीरीज़ में काम में ले रहा हूँ, जो कि प्रॉपर मुझे बूस्ट क्लॉक इसके अंदर प्रोवाइड करता है। इसलिए ये मदरबोर्ड मुझे सबसे बेस्ट लगा और सबसे ऑसम मदरबोर्ड है। और इस मदरबोर्ड के लिए मैं सेपरेट से एक वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो मेरा बहुत लंबा हो जाएगा यदि मैं प्रॉपर आपको इसकी कंप्लीट जानकारी दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो ये मदरबोर्ड मेरे जो कि ऑनलाइन प्राइस आप देख सकते हो 21,949, यानी कि 22,000 का ये ऑनलाइन दिखा रहा है, लेकिन मुझे ऑफलाइन के अंदर ये 20,000 का मुझे पड़ गया था मदरबोर्ड। हालांकि प्रोसेसर मुझे 45,000 का मुझे पड़ा था। प्रोसेसर मुझे ऑनलाइन की प्राइस में थोड़ा महंगा मुझे पड़ा था मार्केट में, क्योंकि अभी लगभग 1-2 महीने पहले मार्केट में अवेलेबल था नहीं, बड़ी मुश्किल से मुझे मिला था, तो इसलिए मुझे 45,000 इस प्रोसेसर के मुझे देने पड़े। वैसे मैं मानता हूँ कि यदि ऑफलाइन भी यदि मैं आज की तारीख में भी लूँ तो भी 44,000 के समथिंग आ रहा है, क्योंकि मैंने भी ट्राई किया था 1-2 दुकानों पे, तो इसके अंदर आपको ज़्यादा प्राइस डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यदि आप एक गेमिंग PC बनाने वाले हो और यदि आप प्रोसेसर लगाना चाहते हो और यदि आपका बजट 2 लाख रुपये तक है, तो मैं बोलूँगा कि आप इंटेल की इस i9 9th जनरेशन सीरीज़ के ऊपर जाइए। कसम से ऑसम एक्सपीरियंस होने वाला है, कोई डाउट ही नहीं होगा इसके ऊपर। और इसके साथ में ये मदरबोर्ड सुपर्ब है, हर तरीके से निचोड़ के प्रॉपर जो आपका जो प्रोसेसर है उसका प्रॉपर जूस निकाल करके, यानी कि प्रॉपर परफॉर्मेंस देने के लिए ये आपका मदरबोर्ड कैपेबल है। देन इसके बाद में इसके अंदर मुझे फ़ोटो नहीं मिला था। वैसे मैं जो NVIDIA का GeForce GTX 1080 Ti में काम में ले रहा हूँ। वैसे आपको यहाँ जो फ़ोटो दिख रहा है वो 1080 का है, लेकिन मैं 1080 Ti ग्राफिक कार्ड जो कि 8GB वेरिएंट में आता है और फाउंडर एडिशन है जो कि मैं काम में ले रहा हूँ। फाउंडर एडिशन है, नाम ही काफ़ी है क्योंकि NVIDIA खुद बनाता है। और GeForce की लोगो जो आपको देखने को मिलता है ऑसम एक्सपीरियंस है, मतलब कि ट्रांसपेरेंट कैबिनेट में से ये जो ग्राफिक कार्ड है वो बहुत सुंदर लगता है जब बाहर से देखने पर। और भाई साहब
इसकी यदि मैं बात करूँ गेमिंग की, तो गेमिंग में तो चीखें निकलवा देता है इंसानों की। मतलब कि 4K पे अल्ट्रा HD पे 60 प्लस FPS पे जो आज की तारीख में लॉन्च होने वाले जो AAA टाइटल्स हैं, यानी कि जो लेटेस्ट गेम्स है, चाहे वो कितना ही हो, 200 GB का हो, 300 GB का हो, भारी से भारी गेम जो कि लेटेस्ट टाइटल है 60 प्लस FPS पे 4K में खिलाने के लिए कैपेबल है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं GTX पे क्यों गया, RTX सीरीज़ पे क्यों नहीं गया, जबकि RTX सीरीज़ का मज़ा मुझे 2070 जो RTX का 8 GB वाला वेरिएंट आता है, जिसकी की प्राइस अप्रोक्स 70,000 के समथिंग होती है, यानी 70,000 से 72,000 के प्राइस में मुझे RTX का 2070 मुझे ग्राफिक कार्ड मिलता है। तो मैं उस पर क्यों नहीं गया? तो उस पर भी नहीं जाने का रीज़न ये था कि ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है मुझे 1080 Ti है, 8 GB वाला वेरिएंट है, वो मुझे 55,000 रुपये में मार्केट में ईजिली अवेलेबल हो गया था। तो सिंपल सी बात है, मेरे 15,000 रुपये यहाँ बच गए ना। मतलब कि जहाँ मुझे जो ग्राफिक कार्ड 70,000 रुपये में मिलने वाला था, ये ग्राफिक कार्ड मुझे 55,000 रुपये में मिल गया। दूसरी बात ये कि आने वाले टाइम में कुछ लोग सोच रहे होंगे कि यार RTX सीरीज़ के अंदर आपको RTX ऑन ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब उसमें रे ट्रेसिंग आपको देखने को मिल जाती है। अब भैया रे ट्रेसिंग के चक्करों में यदि आप 15,000 रुपये खर्च करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, आप 2070 पे भी जा सकते हो, लेकिन मुझे वहाँ RTX पे जाना मुझे अच्छा नहीं लगा, क्योंकि आज तक आप देख लीजिए, जितना भी रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, जो भी गेम्स लॉन्च हो रही है उसमें RTX केवल आपको एक बैटलफील्ड 5 गेम में ही देखने को मिलेगा। फ्यूचर का मैं कुछ भी नहीं कह सकता हूँ, फ्यूचर में तो पता नहीं क्या आएगा क्या नहीं आएगा, तो फ्यूचर का कुछ नहीं कहा जा सकता है। यदि आज के हिसाब से और आने वाले टाइम के हिसाब से भी देखा जाए तो ये भैया जो GTX है वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड है, जो कि आपको 4K पे गेमिंग करवा देगा, प्लस आपको 60 FPS ईजिली निकलवा देता है। और यदि आप 1080p पे ही गेमिंग करना चाहते हो और अल्ट्रा सेटिंग्स पे गेमिंग करना चाहते हो तो भैया 110 से लेकर के यानी कि 110 to 120 FPS ईजिली अचीव कर लेता है। और कभी कभी तो यदि सेटिंग्स आप मीडियम कर देते हो या लोड सेटिंग पे तो आप खेलोगे ही नहीं, कुछ चांसेस ही नहीं। जब इतना महंगा आप ग्राफिक कार्ड ले रहे हो, 55,000, 60,000, 70,000 रुपये आप खर्च कर रहे हो ग्राफिक कार्ड में, तो सिंपल सी बात है आप लो सेटिंग्स मीडियम सेटिंग्स पे तो जाना ही पसंद नहीं करोगे। लेकिन फिर भी कुछ लोग होते हैं कि नहीं यार मुझे तो मीडियम सेटिंग्स पे मुझे खेलनी है, मेरा मॉनिटर इतना कैपेबल नहीं है, तो ठीक है खेल लो आप मीडियम सेटिंग्स पे। तो मीडियम सेटिंग्स पे तो भैया ये 150 से ऊपर के FPS निकाल देता है, और कभी कभार तो 200 FPS भी अचीव कर लेता है। तो मतलब ये है कि ओवरऑल बात ये है कि मुझे इसकी जो परफॉर्मेंस है वो RTX से कहीं भी कम नहीं लगी। जो RTX का 2070 ग्राफिक कार्ड आता है 8 GB वाला, ये उसको बीट करता है ईजीली, तो इस पर तो कोई डाउट ही नहीं है। और दूसरी बात ये है कि आपको 15,000 कम प्राइस में मिल जाता है, मतलब कि आपको 55,000 रुपये में ये ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा। और यदि आप फिर भी खर्च करना चाहते हो, मैं मना नहीं करूँगा, RTX पे आप जा सकते हो कि नहीं मुझे तो रे ट्रेसिंग ही चाहिए, मुझे तो रे ट्रेसिंग से ही मतलब है, मुझे तो और कोई मतलब नहीं है, तो जाओ आपको थोड़ा सा प्लस आपको 2070 मिल जाएगा, लेकिन आपके लिए उसको प्राइस ज़्यादा खर्च करनी पड़ेगी। हो सकता है आपको 75,000 भी खर्च करनी पड़े, और उसका तो फाउंडर एडिशन जो 2070 आ रहा है उसका तो फाउंडर एडिशन और भी महंगा मिलेगा, 75,000 से भी आपको ज़्यादा खर्च करने होंगे। तो ये तो ग्राफिक कार्ड था। और इस ग्राफिक कार्ड के बारे में तो मैं जितना कहूँ उतना कम है। इसमें आपको GeForce का लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि ग्लो करता है, बहुत ही वाइब्रेंट लगता है, बहुत प्यारा लगता है, जैसे कि मैंने आपको पहले वाली मेरे केस के पिक में भी दिखाया था। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि बहुत सुंदर अपीयरेंस देता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ ये GeForce GTX बहुत अल्टीमेट लगता है, बहुत औसम ये लुक देता है। और इसी के खातिर मैं फाउंडर एडिशन पे गया था, फाउंडर एडिशन में मुझे ईजिली मिल गया। यहाँ पर मेरे पास एक्चुअली क्या है कि अभी इतना बजट नहीं था, मेरे लगभग 2-2.25 लाख रुपए तो मेरे अभी इसमें खर्च हो चुके थे। तो फिर मैंने जो मॉनिटर ख़रीदना था वो थोड़ा पोस्टपोन कर दिया। अब जो मॉनिटर अभी मैं जो काम में ले रहा हूँ सोनी का ब्राविया का 49 इंचज़ यानी कि 50 इंचज़ ही बोला जाता है इसे, तो मैं 4K अल्ट्रा HD में स्मार्ट TVs में मैं इसको लिंक करके मैं काम में ले रहा हूँ। भाई साहब मुझे ईज़िली 60 प्लस FPS प्रोवाइड करवा रहा है, प्लस 4K में अल्ट्रा HD का एक्सपीरियंस मुझे मिल रहा है। फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ मैं तो। अभी तो बाद का है कि मैं दिवाली तक देखूंगा, यदि कोई ऑफ़र मुझे मिल जाता है तो फिर मैं आसूस का ROG Strix वाला मैं मॉनिटर परचेज़ कर लूँगा। अभी तक तो मैं इसी पे काम चला रहा हूँ और मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा है इसके अंदर गेमिंग करने में। वैसे मैं गेमिंग के लिए मैंने इस PC को बनवाया था, और ऑनलाइन स्ट्रीमिंग वगैरह तो मुझे करने का वैसे भी शौक नहीं है। पावर सप्लाई की बात है, पावर सप्लाई तो मैंने इसमें कोर्सियर की CX सीरीज़ 750 वोट वाली काम में ली थी, जिसका कि प्राइस 6,500 रुपये मुझे पड़ा था। और मतलब कि इस तरीके से सब कुछ टोटल खर्चा करवा के ये मुझे 2.25 लाख रुपए में
यानी कि 2,25,000 में बेस्ट गेमिंग पीसी मिल गया, जो कि मेरे आने वाले टाइम के लिए, यानी कि आने वाले 5 से लेकर के 6-7 साल तक के लिए मेरे लिए सफिशिएंट है, मोर देन इनफ है, और मुझे ईज़िली लेटेस्ट गेमिंग मुझे करवा देगा। और यदि आपको भी कोई गेमिंग पीसीज़ के बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, आपका मुझे बजट बता सकते हो, तो मैं अपना रिकमेंडेशन आपको मैं दे दूँगा। ठीक है दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।